चलिए दोस्तों, देखते हैं आज किसका पापड़ बनता है। चलिए, ये छोटी बच्ची की बारी। अरे, इसका तो पापड़ बन गया। चलिए अब इस एलियन की बारी। अरे, इसका भी पापड़ बन गया। अब इस पिकाचू की बारी। अरे, इसका भी पापड़ बन गया। अब इस पेंसिल मैन की बारी। अरे, इसका भी पापड़ बन गया। चलिए अब इस बटर की बारी पर। उससे आगे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। अरे, ये तो मजबूत निकला। बाय बाय, लाइक एंड सब्सक्राइब।